तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस प्रोडक्ट की, जो कि आप वीडियो की स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में आपको इसके स्पेसिफिकेशंस और इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे और इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक। तो ये एक यूनिवर्सल ईयरफोन्स हैं जो कि सोनीलेक्स कंपनी का है। पहले इसको खोलते हैं। कुछ इस प्रकार की इसकी डिज़ाइन है। सबसे पहले इसको निकालते हैं। तो ये एक यूनिवर्सल ईयरफोन है जिसको इस प्लग को अपने मोबाइल में लगाना है और ये हमारे ईयरबड्स। कुछ इस प्रकार डिज़ाइन का ये सोनीलेक्स का ईयरफोन है। तो यही थी आज की अनबॉक्सिंग वीडियो। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो हमारे शॉप का एड्रेस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, शॉप पर आ सकते हैं। और ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो यही थी आज की अनबॉक्सिंग वीडियो। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में। वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके बताएं। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।